हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं जॉन, तो आप देख रहे हो टेक्निकल जेम वर्ल्ड। दोस्तों, मेरा पिछले वाला जो वीडियो था, उस वीडियो में मैंने एक लिंक दिया था 200 प्लस साउंड इफेक्ट के लिए। ठीक है, शायद आप लोग उनमें से बहुत सारे होंगे जो डाउनलोड किए होंगे। ठीक है, लेकिन आज का वीडियो आप अगर इन तक देख लेते हो दोस्तों, आज का वीडियो आप अगर इन तक देख लो दोस्तों, आज के बाद आपको कोई भी किसी भी यूट्यूबर के दिए हुए लिंक के लिए आपको वेट करना नहीं पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ आज ऐसा वेबसाइट शेयर करने जा रहा हूँ जहाँ पे आपको अनलिमिटेड कोई भी किसी भी टाइप का, चाहे हॉरर हो, चाहे कॉमेडी वाला हो, चाहे फनी वाला हो, कोई भी हो, कुछ भी हो, ये सब आपको विदाउट कॉपीराइट के आपको मिल जाएगा साउंड इफेक्ट। ठीक है, एंड उसके साथ ही आपको बहुत सारा म्यूजिक मिल जाएगा बिना कॉपीराइट के। ठीक है, एंड वीडियो को एंड तक देखिए ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। एंड दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपका स्पॉन्सर है, मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। ओके, तो चलिए दोस्तों, बिना देर के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, करना क्या है, आपको सिंपली ओपन कर लेना है अपने क्रोम ब्राउज़र को। देन ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना होगा मिक्सकिट, MIXKIT। ओके, तो जैसे ही आप टाइप करोगे मिक्सकिट तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक वेबसाइट का नाम आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है आपको। पेज को ओपन होने दीजिए। जैसे ही ओपन हो जाता है दोस्तों, मैं आपको पहले लाइसेंस इसका दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे साफ लिखा है आपके सामने में, देखिए, all of our sound effects are free to download and ready to use in your next video or audio project। ओके, देन दोस्तों, आपको यहाँ से तीनों टाइप का चीज़ आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे 3 लाइन है आपके सामने में, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा, म्यूज़िक मिल जाएगा, साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए वीडियो में क्या है, चलिए एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको। वीडियो आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा, ढेर सारा वीडियो आपके सामने में यहाँ पे आ जाएगा। कोई भी वीडियो आप ले सकते हो। ठीक है, चाहे फनी टाइप का हो, चाहे कुछ भी हो, आप ले सकते हो यहाँ से। तो वीडियो को ओपन होने दीजिए, पेज को। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा, वीडियो में क्लिक करने के बाद ही देखिए यहाँ पे जितना भी वीडियो है ओपन हो जाएगा। मतलब ये नेचर के ऊपर है, आपको जिस टाइप का लगेगा आप सर्च मार लीजिएगा। ठीक है, एंड यहाँ पर देखिए कोई भी एक वीडियो में ओपन कर लेता हूँ दिखाने के लिए आपको। इसको ओपन करते ही आपके सामने में देखिए वीडियो के नीचे आपको दिखाई देगा डाउनलोड दिस फ्री स्टॉक वीडियो क्लिप फॉर कमर्शियल और पर्सनल यूज़। ठीक है, तो आप यहाँ से कोई भी वीडियो डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए आपको कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम कुछ नहीं आएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए कुछ भी आपका वीडियो का क्वालिटी दिया गया है, HD में कर सकते हो, फुल HD 4K क्वालिटी, आपको जैसा लगे आप कर लीजिएगा अपने हिसाब से। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जो है डाउनलोड फ्री HD रेडी वीडियो के, इस पर क्लिक करते ही आपको वीडियो जो है डाउनलोड चालू हो जाएगा। देन मैं आपको दिखा देता हूँ साउंड इफेक्ट कैसे आपको मिलेगा। यहाँ पे 3 लाइन पे आने के बाद दोस्तों आपको आना होगा, देखिए नीचे में दिख रहा है साउंड इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने में और एक पेज आ जाएगा साउंड इफेक्ट का। ठीक है, तो पेज को ओपन होने दीजिए। देखिए दोस्तों, साउंड इफेक्ट जैसा लगेगा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बहुत टाइप का यहाँ का साउंड इफेक्ट है। आप चाहे तो एनिमल के ऊपर ले सकते हो, कॉमेडी के ऊपर ले सकते हो, कुछ भी लगेगा तो आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा आ गया, तो मैं यहाँ पे सर्च मारता हूँ एनिमल साउंड इफेक्ट्स। ओके, तो इसको सर्च मारने दीजिए। तो देखिए दोस्तों, एनिमल के ऊपर मैंने सर्च मारा था, तो देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको डॉग बार्किंग ट्विस्ट। इसको मैं एक बार क्लिक करके दिखाता हूँ। ऐसे दोस्तों, मेरा माइक का कॉर्ड लगा हुआ है इसलिए साउंड नहीं आ रहा है, तो आप खुद एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा। देन तो देखिए नीचे आपको ये सामने में ये डाउनलोड वाला बटन मिल रहा होगा आपको, इस पर क्लिक करते ही ये डाउनलोड ले लेगा। ठीक है, मोबाइल से डाउनलोड करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कॉन्फर्म डाउनलोड फ्रॉम मोबाइल डिवाइस। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, तो देखिए योर डाउनलोड हैज़ स्टार्टेड। ओके, तो ऐसे ही आप देखिए मेरा डिटेल्स आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मिक्सकिट डॉग बार्किंग ट्विस्ट, ये डाउनलोड हो रहा है। ठीक है, मतलब डाउनलोड हो चुका है ऑलरेडी। तो ऐसे ही दोस्तों, आप जितना चाहे जैसे भी चाहे आप यहाँ से अपना साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो आज का वीडियो दोस्तों इतना ही। वीडियो अगर अच्छी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुँच रहा है और मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। ओके।